तो दुनिया का सबसे बड़ा ओशियन पैसिफिक श्रिंक कर रहा है। तो समय के साथ अटलांटिक ओशियन में एक मेजर क्रैक डेवलप हो चुका है, जिसने इसको ईस्टर्न और वेस्टर्न प्लेट्स में अलग कर दिया है। बेकार है भैया, मैं तो टूट गया। और जब भी हाई टेम्परेचर से बने ये कॉन्वेक्शन करंट से क्रैक को हिट करते हैं, तो ये दोनों प्लेट्स एक दूसरे से अपोजिट मूव करती हैं, ठीक उसी रेट से जिस रेट से आपके नेल्स ग्रो कर रहे हैं। नाउ यही वेस्टर्न प्लेट अमेरिकन कॉन्टिनेंट्स को एशिया की तरफ लगातार पुश कर रही है, जिससे पैसिफिक ओशन तो घट ही रहा है, साथ में एशिया और यूएस के बीच की दूरी भी कम हो रही है।